मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट योर ऑनलाइन क्लासेस, क्लास 6, चैप्टर 1, अ हीरो. द नेम ऑफ द चैप्टर इज अ हीरो. नाउ वी आर गोइंग टू लर्न द वर्ड मीनिंग्स ऑफ दिस चैप्टर फर्स्ट, देन वी विल स्टार्ट अवर पैराग्राफ. सो वर्ड मीनिंग्स, डी आर ओ डब्ल्यू एन आई एन जी, ड्राउनिंग. ड्राउनिंग मीन्स डूबता हुआ. आर आई एस के ई डी, रिस्क्ड. रिस्क्ड मीन्स खतरा, मोल लेना. N A double R A T E, narrate. Narrate means to tell a story. Narrate means to tell a story. जैसे कि कोई कहानी सुनाना. Incident, I N C I D E N T, incident. Incident means happening. Happening means जैसे कोई घटना घट जाती है वो. D E S C R I B I N G, describing. Describing means वर्णन करना. S I T U A T I O N, situation. Situation means condition. Situation means condition. In Hindi, the meaning of situation, condition is sthiti. R E S P O N S E, response. Response means reply. R E P L Y, reply. A N S W E R, answer. Reply, answer means जवाब देना. Yes students, now take a screenshot of this. E X P E R I E N C E, experience. Experience means अनुभव. C H A L L E N G E S, challenges. Challenges means चुनौती. C O U R A G E O U S, courageous. Courageous means साहसी. E M E R G E N C I E S, emergencies. Emergencies means आपातकाल या संकटकाल. S E L F L E double S, selfless. Selfless means निस्वार्थ. C H A R I T A B L E, charitable. Charitable means दयालु. R E F L E C T I O N, reflection. Reflection means प्रतिबिंब या दर्पण. I N D I V I D U A L, individual. Individual means akela. Yes students, now I have completed the word meanings of the passage. Now take a screenshot of this. Yes students, after this, now in the right hand side of your in the right hand side of your hand, you can see there is a pic of a paragraph. Now I am going to explain you that. I am going to make you to read that. So let us read. That is the page number 1 of the chapter 1. Yes students, now you can see in the there is a pic in front of you. In that I am going to start the passage. Let's begin. The name of the chapter is a hero. Now you can see there are two pictures. Look at the pictures given below of a drowning boy and how his friend saves him. Look at the pictures. You can see there are two pictures. In one picture the boy is drowning, means वहाँ क्या हो रहा है? दो pictures है, दो चित्र आप देख सकते हो. उसमें एक लड़का जो है वो डूब रहा है और दूसरा लड़का जो उसका मित्र है क्या कर रहा है? He is saving him. वो उसको बचा रहा है. What do you think about the boy who saved his फ्रेंड? अब आप क्या सोच रहे हो जिसने उस मतलब अपने मित्र की जान बचाई, जिसने उसकी सुरक्षा की रक्षा की. डू यू थिंक ही रिस्क्ड हिज लाइफ टू सेव हिज फ्रेंड? क्या आपको ऐसा लगता है कि उसने खतरा मोल लिया अपने दोस्त की रक्षा करने के लिए? हैव यू एवर डन समथिंग स्पेशल टू हेल्प अनदर पर्सन हु वॉज इन ट्रबल? क्या आपने कभी भी कुछ ऐसा कुछ विशेष या खास किया है अन्य दूसरे व्यक्ति के लिए जो कभी किसी परेशानी में हो? Narrate the incident describing the situation, your response and what you learn about yourself from the experience. Now narrate the incident means you have to tell a story. एक कहानी सुनानी है आपको. जो घटना आपकी घटी है उसका वर्णन करना है. जो उस वक्त जो स्थिति थी, जो कंडीशन, जो सिचुएशन था और आपको उस वक्त क्या प्रतिक्रिया मिली और आपने उससे क्या सीखा, आपको क्या अनुभव मिला जब आपने किसी और के लिए, किसी और की परेशानी में उसकी मदद की, उसका बचाव किया. Challenges of any kind make us stronger and courageous. They bring out the best in us. In times of emergencies, we are selfless and charitable. And in times of fear, we act heroically. Now challenges. Challenges means chunoti of any condition. Of any kind.
किसी प्रकार की चुनौती हमारे सामने अगर आती है तो हमें क्या बनाती है, मेक अस स्ट्रॉन्गर, हमें मजबूत बनाती है, ताकतवर बनाती है, एंड करेजियस, एंड इवन करेजियस यानी हमें साहसी भी बनाती है कि हमें उससे कैसे लड़ना है, कैसे हमें उन चीजों का सामना करना है। दे ब्रिंग आउट द बेस्ट इन अस। जब हम कुछ करने की कोशिश करते हैं, किसी की मदद करते हैं, तो कुछ ना कुछ अच्छा होना ही होता है। इन टाइम्स ऑफ एमरजेंसीज वी आर सेल्फलेस एंड चैरिटेबल। कई बार ऐसा समय आ जाता है कि मतलब अचानक से कोई घटना हमारे सामने घटी है, तो तब हम क्या हो जाते हैं, हम निस्वार्थ हो जाते हैं, यानी हम अपने आप के बारे में स्वयं के बारे में हम कुछ नहीं सोचते, और उस वक्त हम क्या करते हैं, हम उनके लिए दयालु बनकर उनके सामने आते हैं। इन टाइम्स ऑफ फियर वी एक्ट हीरोइकली, और जब हम उन चीज़ों को देखकर कई बार हम घबरा भी जाते हैं, लेकिन हम निस्वार्थ होकर उस वक्त उस चीज उस डर को भूलकर हम क्या करते हैं, हम एक हीरो बनकर उनके सामने जाते हैं ताकि हम उनकी बचाव कर सकें। नाउ